लेट्स डू 100 रुपीज़ स्ट्रीट फूड चैलेंज। मैं और मेरे दोस्त कम बहन निकल पड़े हैं स्ट्रीट फूड की तलाश में इस भीषण गर्मी में। सबसे पहले हमने ट्राई किया 30 रुपीज़ का आलू चाट, जो कि टेस्ट में तो अच्छा था बट क्वांटिटी के हिसाब से ओवर प्राइस था। फिर हमने ट्राई किया 10 रुपीज़ की 4 पानी पूरी, जिसका टेस्ट ठीक ठाक था। फिर हमने ट्राई किया 20 रुपीज़ का गन्ने का जूस, जिसको मैं रेट करूँगी 10 आउट ऑफ 10। एब्सोल्युटली अमेजिंग एंड सो रिफ्रेशिंग। अभी भी हमारे पास बचे हैं 40 रुपीज़, तो देखते हैं इसमें क्या क्या मिलते हैं। थोड़ी देर इस गर्मी में चलने के बाद हमें दिखा एक मोमो का स्टॉल, जहाँ पे 20 रुपीज़ का हमने मोमो ख़रीदा, जिसमें 4 पीसेस था और सूप भी था। फिर बचे हुए 20 रुपीज़ में से हमने 10 रुपीज़ का आइसक्रीम ख़रीदा और बाकी के 10 रुपीज़ हमने मिक्स चना खाया। दैट्स इट फॉर टुडे।